तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मॉन्टिना एल टैबलेट के बारे में। इसमें मॉन्टेलोकास्ट सोडियम और लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड अवेलेबल होता है। ये एरिस्टो कंपनी द्वारा बनाई जाती है। 77 रुपीज का इसका 10 टैबलेट का पत्ता आता है और 7 रुपए पर टैबलेट ये मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। हमें कभी भी एलर्जी हो, जैसे कि छींक आना, बंद नाक, खुजली, नाक से पानी आना, और ये कभी कभी हमारे अस्थमा में भी काम आता है। लिवोसिट्राजिन इसमें जो है वो हमें एलर्जी पैदा करने वाले हिस्टामिन को ब्लॉक करता है, और मॉन्टेलोकास्ट सोडियम जो है वो सांस की नली में जो सूजन होती है उसको कम करने में काफी हमारी मदद करता है। तो आगे इन फ्यूचर हमें बारिश में भीगने से या किसी भी चीज से एलर्जी हो, जिससे हमें सर्दी हो, नाक से पानी बह रहा हो या आंख से पानी आ रहा हो, तो हम मॉन्टिना एल टैबलेट का यूज कर सकते हैं।